छोटे बच्चों को खांसी हो रही है तो उसको लोग कफ सिरप दे रहे हैं पीने के लिए, और उससे हो क्या रहा है कि बहुत से बच्चे उस कफ सिरप को पी करके बीमार पड़ गए, उनकी तबीयत खराब हो गई और उनकी मौत हो गई। तो इस तरह से खांसी का सिरप पी करके, दवा पी करके मध्य प्रदेश में 16 बच्चों की मौत हुई। जब इसकी जांच हुई तो पता ये चला है कि जो खांसी का सिरप दिया जा रहा है उसमें कुछ कमियां हैं जिसकी वजह से बच्चों की मौत हो गई। अब मध्य प्रदेश, राजस्थान की सरकार ने उस कंपनी की जांच की, पड़ताल की और पता लगाया कि आखिर में ये जो कफ सिरप है कौन सी कंपनी बना रही और बच्चों पर इसका दुष्प्रभाव, गलत प्रभाव क्यों पड़ रहा है। और ज्यादातर जो शिकार हुए बच्चे वह 2 साल तक के बच्चे थे, 2 साल तक के बच्चे थे। तो ये बड़ी घटना है जिसमें बच्चों का जो है खांसी का सिरप पी करके क्या हो जाती है, मौत हो जाती है। तो आप देख सकते हैं वो सिरप का नाम है कोल्ड ड्रिप सिरप। क्या नाम है? कोल्ड ड्रिप सिरप, जिसको पीने से बच्चों की मौत हुई है। अभी आज उत्तर प्रदेश सरकार ने भी कफ सिरप पर रोक लगाते हुए चिकित्सा विभाग को आदेश दिया है चिकित्सकों को कि आप सैंपल लें और दवाओं का जो कफ सिरप है भेजें लखनऊ, उसकी जांच हो, पड़ताल हो और पता चले कि वो गलत है कि सही। आप लोगों को भी सचेत हो जाना चाहिए। यदि किसी बच्चे को खांसी हुई है तो दुकान से स्वयं खरीद के आप कफ का सिरप न पिए, बल्कि डॉक्टर से संपर्क करें और लिखवाएं। तो अभी आया है जो अखबारों में जो निकला है समाचार, जो मीडिया का रिपोर्ट है इस कोल्ड ड्रिप सिरप के बारे में, कि कोल्ड ड्रिप कफ का जो सिरप है वो बनाने वाली कंपनी जो है श्रीसन फार्मास्यूटिकल के सभी जो कफ सिरप थे उस पे सरकार ने क्या किया, प्रतिबंध लगा दिया है कि इसको कोई खरीदे मत, कोई अन्य बच्चा इसका शिकार न हो। इसके बाद आप देख सकते हैं कि आखिर में प्रतिबंध क्यों लगा है, क्या ऐसी समस्या है। तो अब तक जो हमारे जो चिकित्सा विभाग के या डिपार्टमेंट के जो चिकित्सक हैं, जो उसके संबंधित जो वैज्ञानिक हैं, उनके रिसर्च में आया है कि सिरप में इस्तेमाल जो हो रहा है केमिकल ग्लाइकॉल की जांच की जाए, क्या इसमें समस्या तो नहीं है। और शुरुआती जांच में जो कुछ भी रिपोर्ट आया है उसके आधार पे इस पे रोक लगाई गई है। आखिर में अखबार में क्या लिखता है इस पर जांच संबंधी जो बातें हैं, अखबार में ये लिखा गया है कि आपको हम आज का रिपोर्ट दिखा दें कि कंपनी के बनाए गए कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक के इस्तेमाल से कई बच्चों की मृत्यु की घटनाएं सामने आई हैं। वो शुरुआती जांच में कहा गया था कि कोल्ड ड्रिंक में डाईएथिलीन ग्लाइकॉल इस्तेमाल किया जा रहा है। ये शुरुआती जांच में ऐसा बताया गया था, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट का कहना है, जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। स्वास्थ्य के लिए क्या है? हानिकारक है। फिर बताया गया कि कफ सिरप में इसका इस्तेमाल मरीजों के लिए जानलेवा हो सकता है। अगर इसकी मिलावट उसमें की जा रही है तो ये जानलेवा हो सकता है। अब ये भी आप जान लीजिए कि इसको मिलाया क्यों जाता है। जो कफ की दवा बनती है, खांसी की जो दवा बनती है, उस सिरप में इसको मिलाया क्यों जाता है, इस केमिकल को। इसके मिलाने के पीछे का वजह होता है, जानकारों के मुताबिक सिरप को पतला और मीठा करने के लिए, पतला और मीठा करने के लिए, ताकि बच्चे आसानी से क्या करें, पी लें।
पतला और मीठा करने के लिए इस रसायन का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसकी एक मात्रा है, उतनी मात्रा में ही अगर है तो फायदा करेगा, यदि ज्यादा मात्रा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? नुकसान करेगा। तो इसकी मात्रा कितनी होनी चाहिए? केवल 0.1%, 0.1% ही इसकी मात्रा होनी चाहिए। लेकिन जिस दवा को पीने से बच्चे इसके शिकार हो गए, कोल्ड ड्रिंक सिरप में यह मात्रा जो है जांच में 48.6% पाया गया। 48.6%। होना कितना चाहिए? 0.1%। अब बताओ 48.6% कितना ज्यादा हो गया? और इसमें इतनी मात्रा ये पाई गई और ज्यादा मात्रा ये क्या बन गया? जानलेवा बन गया। क्या बन गया? जानलेवा बन गया। अब आपको एक चीज बता दें कि अब तक 16 बच्चों की अकेले मध्य प्रदेश में जहरीली सिरप पीने से जान जा चुकी है। और जो कंपनी इसको बनाई थी उस पर कार्रवाई की तैयारी सरकार कर रही है। इतना ही नहीं है, हिमाचल प्रदेश ने भी नेक्सा डीएस का उत्पादन को रोक दिया है। उत्तराखंड की सरकार ने भी क्या किया? रोक लगा दिया। और इतना ही नहीं है, 16 के बाद मध्य प्रदेश में इस जहरीली सिरप को पीने से 2 और बच्चों की मौत हो गई है। इसलिए आप सभी बच्चों को ध्यान देना चाहिए कि आसपास किसी भी बच्चे को अगर खांसी हुआ है तो खुद वो सिरप खरीदकर न पिए, बल्कि सरकारी अस्पताल पर जाएं और डॉक्टर से संपर्क करें और उनसे संपर्क करके ही दवा को लिखवाएं। मनमाने तरीके से मेडिकल स्टोर से दवा न खरीदें, और खासकर खांसी होने की दशा में सरकार इस कफ सिरप पर जांच कर रही है जो जानलेवा बनती जा रही है। तो आप लोगों को ये बता के जागरूक करना, क्यों?